बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। और आज का हमारा टॉपिक है हिकअप्स मतलब हिचकी। बहुत सारे लोगों ने सुना होगा जब भी हमें हिचकी आती है इसका मतलब ये है लोग आपको याद कर रहे हैं, मिस कर रहे हैं, लेकिन ये मिसकंसेप्शन है। हम देखेंगे मेडिकली या साइंस में इसका क्या रोल है। तो इसके लिए सबसे मेन रोल है डायफ्राम का। ये मस्कुलर पार्टीशन है, सेपरेट करता है हमारे चेस्ट कैविटी को हमारे एब्डोमिनल कैविटी से। तो ब्रीथिंग प्रोसेस में इनहेल करते हैं तो हमारा डायफ्राम जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होता है, लंग्स जो है एक्सपैंड होते हैं, एयर जाती है अंदर लंग्स। और एक्सलेशन के प्रोसेस में डायफ्राम और लंग्स अपनी पोजीशन में वापस आते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो एक्सक्रीट आउट हो जाती है। अब नॉर्मल ब्रीथिंग में और हिकअप्स में फ़र्क क्या है? हिकअप्स में फ़र्क ये है कि जब हमारा जो डायफ्राम है इनवॉलंटरी मूवमेंट शुरू कर देता है, जिसकी वजह से हमारा जो एयर है वो सडनली एंटर होती है इनटू द एपिग्लॉटिस से लंग्स में। तो एपिग्लॉटिस के शट होने से या बंद होने से ही हमें ये साउंड आती है। So यही वजह है when hiccups form there is a sudden contractions of the diaphragm or the closure or sudden shut of the glottis or voice box. Hiccups are medically known as synchronous diaphragmatic flutter or syncalges. अगर रीजंस की बात की जाए तो हिकअप्स के बहुत से रीजंस हो सकते हैं, जैसे जरी फूड, स्ट्रेस्ड होना, गैस इन स्टमक या बेवरेजेस या कोई भी ड्रिंक्स पीना। लेकिन अगर आपको हिचकी मुसलसल वक्त के लिए आ रही है तो आपको चाहिए फ़ौरन से फ़ौरन अपने डॉक्टर से कांटेक्ट करें। हाउ टू गेट रिड ऑफ हिकअप्स? ईट सम शुगर, बाइट अ लेमन, ड्रिंक कोल्ड आइस वाटर और होल्ड योर ब्रीथ फॉर सम टाइम। होम्योपैथिक मेडिसिन्स फॉर हिकअप्स आर यूजुअली द मोस्ट यूज्ड आर मैकफॉस 6x, इसके बाद है जिनसिंग क्यू, देन name of the medicine is Nux vomica 30 and next is Cicuta 30. So don't waste your time, like, share and subscribe to my channel for next upcoming video. Thank you.